हेलो गाइस, मेरा नाम हसीन है। मैं कर रहा हूँ ऑल इंडिया एक्सप्लोर करने की तैयारी। मैं इस वक्त हूँ गोवा और कांदोलिन बीच। अरे सब तो साफ बंद है, क्या दिखेगा? बंद है ना सब, मास्क वगैरह। कौन आ रहा है इसमें? और यहाँ पे यार घूमते घूमते थक गया था बहुत ज्यादा, तो ये प्रमोद भाई के पास आके बैठ गया। ये यहाँ पे एक बहुत ही अच्छा काम करते हैं। काम ये है इनका कि डूबते लोगों को बचाना होता है इनको उसके लिए यहाँ पे बैठे रहते हैं। देखो ना यार भाई, ये है हमारे प्रमोद भाई। बोला मेरा मत बना, अरे फेस मास्क लगा के रखा है, चश्मा लगा के रखा है, कौन पहचानने जा रहा है? अब फिर भी बोल रहे मत बना मत। बहुत अच्छे बंदे, काफी देर से हम लोग इनके पास बैठे हुए हैं। समथिंग हो गया मुझे 45 या 30 मिनट्स के समथिंग आसपास हो गया, पर इन्हीं के पास बैठा हूँ। अभी जाऊँ तो जाऊँ कहाँ? सामने हमारे बिल्कुल इसी है, आप देख सकते हो। इतना ही ना पे